শেষ হয়ে গেলেও সুর থেকে যাবে তার কথায় সঙ্গীতের কোনো জাত নেই অন্তরের অন্তস্থল থেকে তার এই বিশ্বাস উৎসারিত হয়েছে সুরে সামাইয়ে বিসমিল্লাহ খান সানাইয়ের সঙ্গে এই নামটি যেন সমার্থক সানাই তাকে দিয়েছে বিরল সম্মান উনিশশো সাতচল্লিশে স্বাধীন ভারতের প্রথম প্রধানমন্ত্রী জওয়াহরলাল নেহরু তাকে দিল্লির লালকেল্লায় বাদনের আমন্ত্রণ জানান উনিশশো পঞ্চাশের ছাব্বিশে জানুয়ারি দেশের প্রথম সাধারণতন্ত্রের প্রাককালেও লালকেল্লা থেকে শোনা যায় তাঁর সানাইবাদন রাগ কাফি বাজিয়েছেন বিশ্বের নানান প্রান্তে চিরাচরিত লোকবাদ্যযন্ত্র থেকে সানাইকে তিনি কনসার্টে স্টেজে পৌঁছে দেন निजे किचु कथा यूट्यूब कभी कभी जमघट ऐसा होता था बनारस में ओहो झूला पड़ा है सावन का महीना तो सब गायिका बुलाई गई सारनाथ में बाघ में पुतली वाले बगीचे में और सब एक तरफ जो है तो पूरी तरकारी और क्या, क्या है, आम है क्या है सब बन रहा है एक तरफ झूला पड़ा है तीन गायिका बैठी हैं और दो पेंग लगा रही हैं और गाना क्या हो रहा सिया संग झूले बगिया में बगिया में राम इतना पेंग चली और मामू बजा रहे हैं हमारे और हम भी बैठे साथ हम भी गोल कह रहे हैं साथ बरसात का मौका है पानी झिमिर झिमर बरस रहा और इसम मकान हमारा यहां खपड़ा पड़ा हुआ था नीचे दालान थी और अंगना था सब था लेकिन ऊपर खपड़ा इसमें हमारी नानी बैठी है एक पैसा हम लिया और टीमल साव एक से थे उनके यहाँ गए टीमल साव कहे कार लड़के वैसे बच्चे तो एक पैसे का घी दे देता तो अपना पत्ता निकाला महुए का और उसका दोना बना और गुजरिया रहा। ऐसे एक पैसे में घी बेहतरीन घी वो तो घी लेके आए मुमानी से का के पराठा पटा देते आटा साने हुए पराठा पका लिया वो पराठा पराठा है और कचरा बना दी प्याज और वो सब खा रहे हैं झील झूल वो मजा आ रहा है और वो जायका है उनमें कि अब वो नहीं है पैसा खर्च करने के बाद ये जायका नहीं है ये सब बातें हैं जमाने की बेगम अख्तर हुआ थी उनका रंग था हुआ कलकत्ते में अच्छा रंग था सलामकम वालिकम क्या शाह उनका कहा ठीक है चले भैया कि नाम वो शुरू हो गई पियाल जाए प्राण जाए पिया जाए प्राण जाए हम बैठे हम ये हमने कहा पिया जाए प्राण न जाए पिया जाए प्राण তার বাজনা শোনা যায় গুঞ্জুটি শাহেনাইতে জনপ্রিয় হয় স্বাদেশের সাউন্ড ট্র্যাক সত্যজিৎ রায়ের জলসাঘরে অভিনয় করেন তিনি তার প্রিয় সানাইকে তিনি ডাকতেন বেগম নামে বারাণসীতে তার সঙ্গেই সমাহিত তার প্রিয় বেগম ভারতরত্ন বিসমিল্লাহ খান দু হাজার ছয়ের আজকের দিনে পাড়ি দেন সুরলোকে তবু তার সুরের রেশ আজও সুরাবিষ্ট করে রেখেছে আমাদের সঙ্গীতের জগৎ